अगर 500 रुपये में प्रो लेवल साउंड चाहिए तो ये माइक देख लो। ये है मैक माइक्रोफोन, छोटे में बड़ा धमाका। इसे सीधा फोन में लगाओ बिना किसी एक्स्ट्रा ऐप के और देखो क्वालिटी। ये मेरी रियल वॉइस है, फोन से रिकॉर्ड की गई। और ये है मैक माइक्रोफोन से क्रिस्प और क्लियर ऑडियो। इसमें मिलेगा नॉइस कैंसिलेशन, क्लियर वोकल, यूट्यूब रील या पॉडकास्ट हर जगह परफेक्ट। लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, चेक कर लो। बट भाई मैं लास्ट में अपना एक ओपिनियन दूंगा, मुझे ये माइक इतना खास नहीं लगा। अगर आप लोगों को 500 के बजट में कोई सस्ता माइक चाहिए तो ये बेस्ट ऑप्शन हो सकता है।